Hey guys, welcome back to my YouTube channel once again. In this video, we are going to know about sounds of vowels. इंग्लिश में प्रोनाउंसिएशन का बहुत महत्व है क्योंकि जब किसी वर्ड को बोले तो उसे सही तरीके से बोला जाए, अन्यथा उसका अर्थ बदल जाता है। जैसे एक शब्द है स्लीप, जिसका मतलब है सोना, इसे बोलेंगे स्लीप। अगर आपने बोला स्लिप, तो स्लिप का मतलब होता है फिसलना या पर्ची। तो इसलिए आज हम वोवेल्स की आवाज़ें पढ़ेंगे। और आपको बता दूं कि एक लेटर की एक से ज़्यादा आवाज़ें हो सकती है। पिछली वीडियो में हमने देखा था कि ग्रामर, लैंग्वेज, अल्फ़ाबेट, लेटर क्या है और कैपिटल लेटर्स का प्रयोग कहाँ किया जाता है। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखी तो आप जाकर देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आ साउंड के लिए हिंदी में कोई मात्रा प्रयोग नहीं होती है, बल्कि हर एक अक्षर में आ साउंड होता है। जैसे मुझे कहना है कि मन, मन में म अ न मन होगा। आ के लिए इस मात्रा का प्रयोग होता है, जैसे चाचा, यहाँ पर आ साउंड आ रही है, चा चा। ई साउंड के लिए इस मात्रा का प्रयोग होता है, जैसे किस, लेकिन, यहाँ पे ई आवाज़ आ रही है, किस में ई, लेकिन में ई साउंड आ रही है। ई के लिए इस मात्रा का प्रयोग होता है, जैसे चाबी, यहाँ पर ई साउंड आ रहा है। ऊ के लिए इस मात्रा का प्रयोग होता है, युग, इसमें ऊ की आवाज़ आ रही है। ऊ के लिए इस मात्रा का प्रयोग होता है, जैसे यूज़, इसमें ऊ की आवाज़ आ रही है। ओ के लिए ओ इस मात्रा का प्रयोग होता है, जैसे को, यहाँ पे ओ साउंड आ रही है। ए के लिए इस मात्रा का प्रयोग होता है, जैसे रेत, यहाँ पे ए मात्रा आ रही है। ए के लिए इस मात्रा का प्रयोग होता है, जैसे रैम, यहाँ पे ए साउंड आ रहा है। ये मात्राएं बताने का उद्देश्य यह है कि मैंने लिखे हुए वर्ड्स को हिंदी में भी लिख दिया है, ताकि आप समझ सके कि कौन सा वर्ड कैसे बोला जाए। जो लेटर जोन सी साउंड रिप्रेजेंट कर रहा है, मैंने उन्हें रेड पेन से अंडरलाइन कर दिया है। लो वीडियो शुरू करते हैं। प्रोनाउंसिएशन ऑफ ए। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि जब भी ए किसी वाक्य में अकेला आता है तो उसे ए ना कहकर अ कहते हैं। जैसे अ मैन इज़ कमिंग टुवर्ड्स अस, शी इज़ अ गर्ल। ये तब कहते हैं जब लिस्टिंग या पॉइंट बनाते हैं, जैसे ए पॉइंट, बी पॉइंट, सी पॉइंट। ए आई, ए वाई। ए साउंड। गेम, नेम, फेम, शेम, केम, सेम, केन, शेप, पेन, रेन, चेन, ट्रेन, अगेन, मैन, डे, वे, रे, से, बे, क्ले, ले, प्रे, एटसेट्रा। यहाँ पर सभी ए साउंड आ रही है। ए साउंड। मैन, एप्पल, एट, एन, hat, rat, map, cat, can. A sound of a. Rare, dare, share, mare, care, fair, aware, stare। यहाँ पर सभी a साउंड आ रहा है। A sound of a. Ago, ajar, alert, about, America, alone, attire, agree। यहाँ पर a साउंड आ रहा है। A sound of a. Or, after, for, car, jar, bar, star, fast, dark, bar, blast, last। यहाँ पर ए का आ साउंड आ रहा है। ओ साउंड ऑफ ए और ए डब्ल्यू। ऑल, कॉल, हॉल, बॉल, टॉल, फॉल, मॉल। ऑसम, ऑफल, ऑकवर्ड, ऑनिंग। यहाँ पर ओ साउंड आ रहा है। प्रोनाउंसिएशन ऑफ ई। ई साउंड ऑफ ई, ई ए। जैसे ही, बी, मी, वी, शी, ट्री, वीक, कीप, फी, सी, फ्री, नी, बी, अग्री, वीक, हीप, सी, टी, प्ली, सीट, मीट, वीट। यहाँ पर ई साउंड आ रहा है। ए साउंड ऑफ ई। हैन, पैन, एंटर, देन, when, them, tell, well, help, hell, went, sell। यहाँ पर ई का ए साउंड आ रहा है। ई साउंड ऑफ ई। एग्जाम्पल,
11 डिप्लॉय, डिप्रेशन, डिनाई, डिक्लेयर। यहाँ पर ई का ई साउंड आ रहा है। ई आ साउंड ऑफ ई ए, नियर, ईयर, अर्निंग, फेयर, हियर, रियली। यहाँ पर ई ए का ई आ साउंड आ रहा है। अ साउंड ऑफ ई, टीचर, लिसन, हर, रिमेंबर, पेंटर, वर। यहाँ पर टीचर में अर साउंड आ रहा है, लिसन में आ साउंड आ रहा है, हर में आ साउंड आ रहा है। मैं उम्मीद करता हूँ साथियों वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। बस आप ध्यान से देखते जाइए और प्रैक्टिस अवश्य कीजिए। प्रोनाउंसिएशन ऑफ आई, ई साउंड ऑफ आई। इट, इज, सिन, हिल, विन, ट्विन, शिप, सिट, इम्पोर्टेंट। यहाँ पर आई की ई आवाज़ आ रही है। आई साउंड ऑफ आई, हाई, हायर, फायर, रिटायर, एक्सपायर, अटायर। यहाँ पर आई की आई आवाज़ आ रही है। आई साउंड ऑफ आई, फाइल, पाइल, काइट, वाइल, माइल, फाइंड, लाइक, राइट, टाइम, ग्राइंड, मोबाइल। यहाँ पर आई की आई आवाज़ आ रही है। अ साउंड ऑफ आई, जैसे फर्स्ट, थर्ड, डर्ट, शर्ट, सर, स्टर, गर्ल, थर्स्ट, स्कर्ट, बर्थ, बर्ड। यहाँ पर आई की आ साउंड आ रही है। अब देख लेते हैं ई साउंड ऑफ ई आई, नीस, पीस, बिलीव, रिसीव। ओई साउंड ऑफ आई ओ, लायन, रायट, आयन। चलो अब ओ की आवाज़ें देख लेते हैं। प्रोनाउंसिएशन ऑफ ओ, ओ साउंड ऑफ ओ, ओ डब्ल्यू, ओल्ड, ओनली, मोर, बोल्ड, स्नो, स्लो, बो, येलो, रो, ब्लो, बिलो। उ साउंड ऑफ डबल ओ, कुक, लुक, गुड, टुक, बुक, हुक, वुड। उ साउंड ऑफ डबल ओ, टू, शूट, टूल, ग्रूम, ब्रूम, फूल, लूट, स्टूल, ड्रूल, लूज, टून। मैं आपको बता दूं डबल ओ की आवाज़ ज़्यादातर ऊ आती है। अ साउंड ऑफ ओ, कम, नन, वन, डन, सम, सन, अकर, अपोज, वर्ड, कवर। यहाँ पर ओ की अ आवाज़ आ रही है। ऊ साउंड ऑफ ओ, हु, मूव, अडू, डू, हुम, हुज, इम्प्रूव, प्रूव। उ साउंड ऑफ ओ, टू, इनटू, टुवर्ड्स। ओ साउंड ऑफ ओ, ओन, opt, lot, chop, hope, hot, shop, stop, rot. Ow sound of OW, cow, how, tower, shower, power, now. Ow sound of OU, shout, doubt, about, route, out, proud. मैं आपको बता दूं आओ और आओ में काफ़ी अंतर है। ओई साउंड ऑफ ओ आई, लाइक, जॉइन, कॉइन, लॉइन, ग्रॉइन, अर्जॉइन। ओए साउंड ऑफ ओ वाई, बॉय, इंजॉय, रॉयल, लॉयल। यहाँ पर ओए साउंड आ रहा है ओ वाई का। आपने देखा ओ के कितने साउंड थे। अब देख लेते हैं यू के साउंड। प्रोनाउंसिएशन ऑफ यू, उ साउंड ऑफ यू, बुल, पुल, फुल, पुट, इनपुट। अ साउंड ऑफ यू, शट, रन, बल्ब, अंडर, अम्ब्रेला, अर्जेंट, कट, बट, अटर। यहाँ पर यू का आ साउंड आ रहा है। यू साउंड ऑफ यू, यूज, सल्यूट, ट्यूब, यूनिफॉर्म, फ्यूज, यूनिक, म्यूट। यो साउंड ऑफ यू, क्योर, टेन्योर, श्योर, अल्योर, प्योर, मैच्योर। यहाँ पर यू का यो साउंड आ रहा है। अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि कॉन्सोनेंट्स की आवाज़ों की। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और अपने इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए और प्रैक्टिस अवश्य ही करते रहिए।